Good morning all. Last lecture I was talking about pharmacodynamics. Pharmacodynamics is a part of drug designing, and I already discussed this very clearly with all the students in the last lecture. I think all the concepts of pharmacodynamics, basic concepts, what is pharmacodynamics, what is the correlation, is that the structure is must be clear. Some of the concepts of pharmacodynamics, like a drug will not work unless it is bound, which is the statement given by Paul and Rich. Now coming to the principles of drug action. What are the principles of drug action? Generally, drug is acting on your cells. They are acting to produce some mechanism or create some action. Excuse me. So it will create some action which will have an effect on the disease. So to cure the disease, the mechanism of drug is very important. Drug do not impart functions to any system. To be very clear, the most important statement is this, that drug do not impart any function to the system. Yani agar aap drug le rahe hain, तब ये मत सोचिए कि ड्रग कोई फंक्शन करेगा. इट्स नॉट इम्पार्टिंग अ फंक्शन, इट इज नॉट चेंजिंग एनी फंक्शन, इट इज नॉट मेकिंग एनीथिंग फंक्शनल, इट इज अल्टरिंग द पेस ऑफ ऑनगोइंग एक्टिविटी. इट इज नॉट चेंज इम्पार्टिंग द फंक्शन, बट इट इज अल्टरिंग द पेस ऑफ ऑनगोइंग एक्टिविटी. यानी जो भी ऑनगोइंग एक्टिविटी आपके इसमें चल रहा है, आपके जो आपके जो मैकेन आपके जो ड्रग के एक्शन में चल बॉडी में चल रहा है, उसके पेस को अल्टर करने का काम करेगा ड्रग. देयर आर सर्टेन टाइप्स ऑफ एक्शंस व्हिच आर परफॉर्म्ड बाय ड्रग. ड्रग का कुछ तरीका होता है वर्क करने का, ड्रग का कुछ मैकेनिज्म होता है. ड्रग अगर वर्क कर रहा है तो वो नॉर्मल मैकेनिज्म से वर्क कर रहा है, ठीक है, लेकिन उसका कुछ तरीका होता है कि वो किस तरह से अल्टर करेगा स्पेस को, पेस यानी एक्टिविटी के जैसे स्पीड को, पेस यानी स्पीड हुआ, ठीक है. तो अगर हम ड्रग की बात करें तो ड्रग किस तरह से हमारे बॉडी में सेल्स में जाके किस तरह से एक्टिविटी के पेस को यानी स्पीड को चेंज करेगा, तो वो कुछ क्या करेगा, कम करेगा या ज्यादा करेगा. So this is the way it works. So the basic types of drug action, there are certain types of drug action. For example, stimulation, repression, irritation, replacement, cytotoxic action. So these are the five types of drug action which are involved in the mechanism of drug. These are the principal concepts of drug action. Agar drug act kar raha hai, to wo kuch effect produce kar raha hai. तो वो क्या इफेक्ट्स हैं अब हम पढ़ेंगे. तो ये प्रिंसिपल एक्शन है. फर्स्ट इज स्टिमुलेशन, इट इज अ सिलेक्टिव एनहांसमेंट ऑफ द लेवल ऑफ एक्टिविटी ऑफ स्पेशलाइज्ड सेल्स. यानी हमारे बॉडी में जो स्पेशलाइज्ड सेल्स है उसकी एक्टिविटी को एनहांस करने का काम क्या कर रहा है, ड्रग कर रहा है. फॉर एग्जाम्पल, एड्रेनालिन स्टिमुलेट्स हार्ट. एड्रेनालिन क्या कर रहा है, हार्ट की एक्टिविटी को स्टिमुलेट कर रहा है. स्टिमुलेट कर रहा है मतलब उसके पेस को इंक्रीज कर रहा है, उसकी एक्टिविटी को इंक्रीज कर रहा है. तो एड्रेनालिन क्या है, एड्रेनालिन एक हार्मोन है ना. हार्मोन क्या कर रहा है, स्टिमुलेशन कर रहा है. पिलो का स्टिमुलेट सलाइवरी ग्लैंड्स. ऐसे कुछ कुछ हार्मोन है जो कि कुछ कुछ ग्लैंड्स या हमारे बॉडी पार्ट्स को स्टिमुलेट करता है. स्टिमुलेट करता है मतलब एक्टिवेट करता है, ठीक है. तो ये इसका फंक्शन है. एग्जाम्पल आप दे सकते हैं एड्रेनालिन या पिलो का. Excessive stimulation is followed by depression of that function. कोई भी चीज अगर आप अत्यधिक खाएंगे, जैसे कि अगर आप बहुत ज्यादा मिठाई खा लेते तो आपको एक nausea feeling आती है. You don't feel good, you don't feel right, because and you may have a vomiting sensation. If you eat too much, अगर आप खाना भी होटल में जाते हैं खाना बहुत ज्यादा खा लेते हैं, so you will have nausea, you will have vomiting sensation. So what happens if excessive anything is given to you for in excess amount, it will create a negative impact. Similarly, excessive stimulation of hormones, excessive stimulation by hormones of the organs
will result in a negative effect. And what is the negative effect? It is depression. Okay. High dose picrotoxin. So high dose of picrotoxin, a CNS stimulant, यानी जो कि CNS stimulant है, यानी हमारे cerebral nervous central nervous system को जो stimulate करता है, ऐसा एक हार्मोन है picrotoxin. Picrotoxin एक केमिकल है जो कि हमारे CNS को stimulate करता है और प्रोड्यूस करता है convulsions followed by coma. तो अगर हम हाई डोज ले लेते हैं picrotoxin का, तो क्या होगा, हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट होगा, बहुत ज्यादा स्टिमुलेट हो जाएगा. तो ज्यादा स्टिमुलेट होगा तो क्या होगा, उस वो एक ऐसे स्टेज में चला जाएगा जो कि डेंजरस, मोस्ट डेंजरस स्टेज है. मोस्ट डेंजरस स्टेज कौन सा है? कोमा. ठीक है, तो कोमा में चला जाएगा. तो एंड